ओ हो, ये क्या हुआ भाई? ये सांप कहाँ जा रहा है? ओहो, ये कहाँ जा रहा है भाई? ओ, ये तो बेबी की तरफ जा रहा है। ये सांप भी बेबी की तरफ जा रहा है। ओ, ये कैसे कर रहा है? ओ, ये तो बहुत तेजी से बेबी की तरफ जा रहा है। ओ, बेबी को काट लिया क्या? अरे, इसने बेबी के ऊपर अटैक कर दिया। ओ भाई, इसने तो बेबी को उल्टा कर दिया भाई। ओ हो, ये क्या हो रहा है? ये तो बेबी के ऊपर अटैक कर रहे हैं दोनों। तो ओ, बेबी गिर गया। हटो हटो, छोड़ो छोड़ो छोड़ो। ओ हो, हटो हटो हटो। बच्चे हटो, मुझे कुछ करना पड़ेगा। फटाफट बेबी को रेस्क्यू करना पड़ेगा। सांप को भगाना पड़ेगा गन से। फटाफट चलो चलो चलो, भगाओ भगाओ भगाओ। भग गए भग गए भग गए। बहुत अच्छा बहुत अच्छा। चलो, थैंक यू दोस्त, हमारी मदद करने के लिए। लाओ, ये बेबी को मुझे चेक करने दो। बेबी कुछ हुआ तो नहीं तुम्हें? ये कुछ नहीं हुआ भाई। अरे पर इसकी आंख को क्या हो गया? ओहो, लगता है सांप ने अटैक कर दिया था। चलो कोई बात नहीं, तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाएंगे, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। थैंक यू गन, हमें बचाने के लिए। आज तुमने हमें बचा लिया, वरना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती भाई। अरे बहुत बड़ी दिक्कत। अरे ऑटो रिक्शा, तुम कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? रुको रुको, गन की वजह से रुक गए तुम, वरना तुम बहुत तेज स्पीड में जा रहे थे भाई। अरे तुम कहाँ चल जाते हो यार? तुम कुछ पता नहीं रहता क्या तुम्हें? चलो, अरे भाई ये टॉफी ले जाओ, ले जाओ इस टॉफी को अंदर रख के, ठीक है? अरे गिराते क्यों हो? इतने बड़े ऑटो रिक्शा होके एक टॉफी नहीं ले जा सकते हमारी बेबी के लिए? उधर बेबी की मम्मा को ये टॉफी चाहिए भाई। बेबी की मम्मा भी खाती है ना टॉफी। अरे भाई, मम्मा नहीं अम्मा। ओहो, तुम तो यहीं पे उल्टे हो गए। मुझे तो लगता नहीं है तुम बेबी की अम्मा तक टॉफी ले जाओगे। ले जाओ ले जाओ ले जाओ ले जाओ, चलो। अरे बेबी की अम्मा तो खुद ही यहाँ आ रही है। अरे भाई, तुम कहाँ जा रही थी अम्मा जी? ये लो, तुमसे टॉफी खाई तो जाती नहीं है, तुम्हारे दांत तो है नहीं, तुम बूढ़ी हो गई हो ना। अरे भाई, ये ऑटो में से टॉफी निकालो। ये लो, ऑरेंज कैंडी खाओ, फटाफट से खा लो भाई, खा लो। ये तुम्हारे लिए है। और देखो, बेबी के लिए दूध की नई बोतल लाया हूँ। बेबी से बोलना कि इसमें दूध पिए अब। रोज रोज दूध नहीं पीता है। और इसको देखो, ये ठीक हो जाएगा। डॉक्टर ने बोला है ये दवाइयाँ लो, तुम बिल्कुल ठीक हो जाओगे। ठीक है ना? ये तो बिल्कुल ठीक हो जाएगा भाई, डरने की कोई बात नहीं है इसमें, क्योंकि इसके पास क्या है? ओ, ये सुपर हीरो है। वाह, बहुत सुंदर सुपर हीरो है। सुपर हीरो, चलो अपनी पावर दिखाओ और कर दो बेबी को बिल्कुल ठीक। वाह बेबी, ये देखो सुपर हीरो तुम्हें बिल्कुल ठीक कर देगा। बहुत अच्छा सुपर हीरो है ये, है ना? ये देखो भाई, कितना अच्छा सुपर हीरो है। और ये देखो, एक और सुपर हीरो। अरे भाई, तुम तो बीमार हो क्या? तुम्हारी लाइट भी नहीं जल रही है। कोई बात नहीं, तुम अभी चार्ज हो जाना। बहुत अच्छा सुपर हीरो है। और यहाँ पर स्पाइडरमैन। ओह स्पाइडरमैन, तुम तो बहुत तेज चमक रहे हो भाई। ये देखो, बेबी के अम्मा के ऊपर तक अपनी फ्लैश लाइट दिखा रहे हो क्या? चलो तुम यहाँ बैठ जाओ। अरे ये बेबी का छोटा बेबी हुआ है, अभी तो 2 दिन का ही है। एक और सुपर हीरो है यहाँ पर, तो तुम भी यहाँ आ जाओ। ओ, तुम भी बहुत तेज चमक रहे हो। चार चार सुपर हीरो हैं क्या? चलो बेबी, तुम सारे दिन भर रोते रहते हो, ये लो, इसको मुंह में डाल के रखो। अब तुम्हें रोना की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि तुम इसको मुंह में डाल के रखोगे तो तुम रो भी नहीं सकते ना। ये लो, इसको मुंह में डाल के रखो। और तुम्हारे लिए भी लाऊंगा, दोनों का अलग अलग होता है भाई। दोनों एक जैसे को मुंह में नहीं ले सकते, क्योंकि इससे कीटाणु फैलते हैं ना। ठीक है, इसको यहाँ रख दो। कोई बात नहीं कोई बात नहीं। ओ, ये क्या है? मिकी माउस। ओ, डांस करने वाले मिकी माउस, लाइट जलने वाले मिकी माउस, तुम तो बहुत अच्छे हो भाई। बेबी के लिए तुम तो टॉयज बन गए। चलो, ये बेबी को दे देना। बहुत अच्छा। और ये क्या है? ये एनिमल ट्रक है। ये देखो एनिमल ट्रक, तुम तो बहुत तेज चलते हो भाई। बहुत तेज चलते हो, बहुत तेज चलते हो, बहुत तेज चलते हो। बहुत अच्छा। अरे यार, तुम्हारे सारे एनिमल कहाँ हैं? जंगल में गए क्या? चलो एनिमल ट्रक, तुम ट्रैक्टर में बैठकर तुम भी जंगल में जाओ सारे एनिमल्स को लेने के लिए। चलो जाओ जाओ जाओ, चलो चलो चलो। गया गया, बहुत अच्छा हुआ भाई गया, वरना तो बहुत बड़ी दिक्कत हो जाती है यहाँ पर। अरे भाई, तुम कहाँ जा रहे हो? किसको लेने जा रहे हो भाई? अरे बेबी के पापा को लेने जा रहे हो क्या? अरे तुम कहाँ जा रहे हो? बेबी के पापा को लेने जा रहे हो क्या? जाओ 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 भाई, यहाँ क्या कर रहे हो? चलो चलो चलो, उड़ के जाओ। जाओ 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 जाओ, चलो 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 चलो। ओ, ये क्या है? ये तो लाइट वाली गाड़ी है। ओ, ये तो बहुत खूबसूरत है भाई, बहुत खूबसूरत गाड़ी है। वाह, बहुत सुंदर गाड़ी है। चलो इसको ऑन कर देता हूँ। ओ, इसमें तो लाइट भी जलती है। देखो कितनी अलग अलग तरीके की लाइट जल रही है इसमें। ओ, 1 2
3 4 5 5 लाइट है इसमें तो भाई। बहुत खूबसूरत लाइट जल रही है। बहुत अच्छी गाड़ी है ये तो। पैरट, तुम यहाँ बेबी के पास बैठ जाओ, बिल्कुल शैतानी मत करना, ठीक है? यहाँ क्या हो रहा है? ऑटो रिक्शा, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ। डंपर, तुम भी आ जाओ भाई, कहाँ जा रहे हो? अरे डंपर, अरे डंपर डंपर डंपर, तुम तो बहुत नए डंपर हो भाई। देखो देखो कैसे जंप करते हो। चलो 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 चलो, मैं भी चलता हूँ, तुम चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलता हूँ अगली वीडियो में, बाय बाय।